जा रहे हैं ऊपर काफ़ी दूर। ओके, तो 4 अगस्त है आज और हम टोटल 7 लोगों की टीम है। हमने अभी यहाँ से करीब 15 किलोमीटर ऊपर ट्रैक जाना है और पूरा फन करेंगे। हेलो लगी मैं आज सात लोगों की हम पे टीम है। हमने पूरा सामान लिया अपना, कैंपिंग वगैरह पूरा कैंपिंग चलेगी। काफी बारीक प्याज काट रहे हैं बापू जी। ये है इंडियन जुगाड़।